हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बनाना सिखाएंगे वाटर हीटर। आप इसको गीज़र भी बोल सकते हैं और ये हमने बिल्कुल लो बजट में बनाया है। और दूसरा, ये बिल्कुल करंट नहीं मारता। आपको पता है सर्दियों में गर्म पानी की ज़रूरत होती है, इसलिए वो बड़े गीज़र जो मिलते हैं वो बहुत ही कॉस्टली मिलते हैं, इसलिए हमने घर पर जुगाड़ लगा के ये बनाया है। और उसमें जो हमने रॉड इस्तेमाल की है वो वाटर प्रूफ है, वो बिल्कुल करंट नहीं मारती। उसका मैं नाम भी बता दूँगा वीडियो में और आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएगी। और मैं आप वीडियो पूरी देखना जैसे आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए हमने ये गीज़र किस तरह बनाया है। मेरा नाम शरीफ, आप देख रहे हैं मिस्टर शरीफ की रेवटी यूट्यूब चैनल। चलिए आपको ये वाटर हीटर बनाना सिखाते हैं। मैंने एक 4 इंची पीवीसी पाइप ले लिया है। उसकी डायमेंशन तकरीबन आप इसकी रोड के हिसाब से रखना, और इसको आप इजीली आपको मार्केट में मिल जाएगा। कॉस्टली नहीं मिल जाएगा, नॉर्मल मिल जाएगा आपको मार्केट से ले लेने। और दूसरा, मैंने इसके कुछ एंड कैप बना लिए हैं। आपको इसके एंड कैप मार्केट से मिल जाएंगे, लेकिन वो कॉस्टली होंगे, इसलिए हमने इसके घर पे जुगाड़ बना ली है। और इसके पाइप को गर्म करके हमने फ्लड कर लिया है। इस तरह हमने शीट बना ली और इसको हम सुपर ग्लू की मदद से अच्छी तरह चिपका देंगे। उसके बाद में रेगमाल कर देंगे, जैसे ये अच्छी तरह चिपक जाए, इससे पानी जानी निकले नहीं। सारे कोने पर इसको लगा देंगे सुपर ग्लू, जिस तरह इसमें पानी लीक नहीं हो। और दूसरा, मैं ये रोड यूज़ कर रहा हूँ, रॉयल कंपनी का है, 1000 वोल्ट का है। आपको ये नहीं मिलता तो आप दूसरे शॉप पर जाएँ, उसको बोलो हमें ऐसा रोड दें जो करंट नहीं मारता हो। ये आपको मिल जाएगा तकरीबन 250 रुपये में, 300 में। थोड़ा कॉस्टली मिल जाएगा, लेकिन ये सेफ़ है। दूसरा, ये वाटर प्रूफ है। और इसके हमने साइज़ के हिसाब से दूसरे एंड कैप में हमने होल कर देनी है। हमने 2 एंड कैप बड़े बनाए हैं जो इसके बाहर लगेंगे, एक एंड कैप हमने छोटा बनाया जो इसके पैप के अंदर लगेगा 4 इंची के। दूसरा, इसके हमने मार्क कर लिए हैं और इसको काट देंगे बीच से, जिस तरह आप देख सकते हैं। कट की मदद से काट सकते हैं आप इसको, दूसरे कैंची की मदद से भी काट सकते हैं, दूसरा आप छन्नी की मदद से भी इसको काट सकते हैं। देखिए इतना काट लिया जैसे ये हमारा स्विच है वो बाहर निकल जाए। हमने शू बाहर निकाल लिया। और दूसरा, हम इसको अच्छी तरह चिपका देंगे। अभी इधर इसको ग्लू लगा के इसको चिपका देंगे, सुपर ग्लू लगा के। बाद में इसको हम वाटर प्रूफ करने के लिए दूसरा ग्लू यूज़ करेंगे। दूसरा, मैं इसके कोने बहुत ज़ाहिर थे, इसलिए मैंने दूसरे इसके हिसाब से कुछ इस तरह शीट काट लिए पीवीसी के, जो हमने काटे थे उससे बच गए, वो इसमें हम लगा देंगे। और इसको बिल्कुल टाइटली सुपर ग्लू लगा कर जैसे ये वाटर प्रूफ बन जाए। इतना ज़्यादा सुपर ग्लू लगाना जैसे ये बिल्कुल वाटर प्रूफ लग जाए, जैसे कंजूस नहीं करना। दूसरा, मैंने एक सोल्यूशन ले लिया है जिसको हम इसको वाटर प्रूफ बनाने के लिए इसमें लगा देंगे। आपको इसको 20-30 रुपये मिल जाएगा मार्केट में। उसको बोले वाटर प्रूफ बनाने के लिए हमें सोल्यूशन दे दे, वो आपको दे देगा। ये इसको अभी आप ग्लू बोल सकते हैं, सुपर ग्लू भी बोल सकते हैं। और दूसरा, हमने इसके पीछे भी लगा दिया है। और देखें पीछे से बाहर लगा था, आप इसको अंदर से भी लगा देंगे। पीछे से हमने बाहर से इसलिए लगा क्योंकि ये अच्छी तरह चिपक जाएगा और हमें नज़र भी आ जाएगा। इसको अच्छी तरह चिपका देंगे। अंदर से इधर से लीकेज भी हो सकता है। और इधर से भी हम इसको अच्छी तरह कैप को अंदर लगा देंगे। इसको कैप को अंदर डाल लिया हीटर के हिसाब से, फिर इसको भी अच्छी तरह अंदर से लगा देंगे, जिस तरह आप देख सकते हैं वीडियो में। दूसरा, हम इसमें मार्क कर लेंगे 2 होल में, जिसमें इधर एक आउटपुट लगाएंगे, एक इनपुट लगाएंगे। इधर हम इनपुट लगाएंगे नीचे की तरफ से, और दूसरा की आउटपुट ऊपर की तरफ से लगाएंगे, जैसे नीचे से हमारा पानी जाएगा और ऊपर की तरफ से निकलेगा। दूसरा, मैं इधर से 2 बिजली फिटिंग वाले पाइप यूज़ कर रहा हूँ। मेरे पास ये पड़े हुए थे, आपके पास मार्केट में मिल जाएंगे, आपके इसको वो भी लगा सकते हैं। दूसरा, आप इसमें 20 भी लगा सकते हैं। मैं नहीं लगा रहा हूँ, मैं इसमें 2 पाइप लगा रहा हूँ, ये बिजली फिटिंग वाला। दूसरा, हमने तीसरा जो एंड कैप बनाया था वो भी हमने ले लिया है, और उसको भी हम सुराख करके बीच में सुराख करके इसको लगा देंगे। इतना सुराख करेंगे जिधर से हमारा ये शू बाहर निकल जाए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ज़बरदस्त वीडियो देखने के लिए। ये बिल्कुल करंट नहीं मारता, इसलिए हमने इसमें वाटर प्रूफ रोड यूज़ किया, जो 250 रुपये में मिल जाता है हमारे, जो 300 रुपये में 300 रुपये में आपको 250 रुपये में मिल जाएगा मार्केट में। अब इधर थोड़ा कॉस्टली यूज़ करते हैं जिससे वो करंट नहीं मारे। दूसरा, हमने सुपर ग्लू लगा के उसको एंड कप लगा दिया है। दूसरा, आप इसको ऊपर से भी बंद कर सकते हैं। और दूसरा, मैं इसमें सिल्वर कलर कर देता हूँ, जिस तरह आप देख सकते हैं आप, जैसे ये हमारा खूबसूरत लग जाए। इसमें ग्लू लगा हुआ तो वो चाहे नहीं, उसमें कलर कर दिया। देखें कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा। जो हमने ऊपर की तरफ से जो हिस्सा काटते हैं, आप इसको दोबारा भी इसके साथ थोड़े थोड़े लगा सकते हैं। दूसरा, इस पर पीवीसी पाइप की शीट के। तो दूसरा, हम इसको होल कर देंगे, जिससे हम इसमें एक कील की मदद से इसको लटका सकें। इससे होल कर दिया पीछे से। देखिए मैंने इसको फुल सेटअप कर दिया, आपको इसको दिखा देता हूँ आप पानी किस तरह गर्म निकल रहा है। जिस तरह देख सकते हैं आप वीडियो में, आपको इसको मेरे पास मीटर नहीं है जहाँ इसको मैं आपको दिखा देता हूँ पानी कितना गर्म हो गया। जिस तरह आप इसमें देख सकते हैं इसमें भाप किस तरह निकल रही है। अब देखना आप किस तरह इसमें भाप निकली, वो देख सकते हैं आप इसमें भाप निकल रही है। और ये बिल्कुल करंट नहीं मारा। ये देखिए मैंने आपको शुरू में दिखा दिया, हमने इस पर लगा दिया इलेक्ट्रिसिटी में, ये बिल्कुल करंट नहीं मारा। मैंने टेस्टर की मदद से भी इसको चेक किया, करंट बिल्कुल नहीं मारता। जिस तरह आप देख सकते हैं भाप किस तरह निकल रही है। आप इसको घर पर बना सकते हैं, बहुत ही ईजिली बन जाएगा, बहुत ही आपका
कम खर्च में बन जाएगा। दूसरे आपको जो गीज़र मिलते हैं बाजार वो बहुत ही कॉस्टली होते हैं, ये आपको घर पर बहुत ही ईजिली बन जाएगा। 2 मिनट में 20 सेकंड में हमारा ये पानी गर्म कर दे, 2 मिनट में फुल हमारा पानी गर्म कर देगा। ये देखिए कितनी भाप निकल रहा है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए। बस इतनी सी वीडियो थी। अब मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।